गाइज एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है हमारे एक न्यू व्लॉग में। सो गाइज मैं आज आपको एक नया चीज बताता हूँ कि आप एक पत्ती से जो है कोयल के तरह की आवाज कैसे निकाल सकते हैं। देखो ये जो पत्ती है चिकनी वाले उसकी घास की पत्ती, उसको इस तरीके से लेना है। जैसे देखिए आप इसमें ये से इसमें इस अंगूठे से ऐसे और दूसरे अंगूठे से ऐसे करके इस तरीके से बजाना है। इससे देखना आप कोयल की आवाज निकलेगी। इस तरीके से बजाओगे, स्टार्ट देखना। देखा, आप भी बजा सकते हैं। घास का एक पत्ता लेना है, चिकनी वाली घास का, इससे बच सकता है। एक बार ट्राई करके जरूर देखना।